हेलो एवरीवन, वेलकम टू दी माय चैनल। आज हम लोग एनकोडर 4 के बारे में बात करने जा रहे हैं, जो कि माइक्रोसॉफ्ट का है। सो आप इंटरफेस देख सकते हैं और ये सब फाइल के अंदर ये सब अवेलेबल ऑप्शन है। सो ये इंपोर्ट है, यहाँ से हम लोग फाइल को इंपोर्ट कर सकते हैं इसमें, और इंपोर्ट आप यहाँ से भी कर सकते हैं। विंडोज है, विंडोज के अंदर सम ऑप्शंस है, ये ऑप्शंस यहाँ से कर सकते हैं। मेन प्रीसेट्स एंड प्रीव्यू है, हम लोग ज्यादातर इसमें ही डील कर सकते हैं, और एक आउटपुट है। सो प्रीसेट यहाँ पे अवेलेबल आप देख सकते हैं। अगर आप नहीं अवेलेबल है तो आप विंडो में जाके इसको यहाँ पे ला सकते हैं। और ये सारे ऑप्शन है, इनहेंसमेंट है, क्लिप्स है, मेटा डेटा है, आउटपुट है। सो आउटपुट के लिए आप यहाँ आके आप अपने हिसाब से आउटपुट को सेट कर सकते हैं, कहाँ पे आप स्टोर करना चाहते हैं इसे, उस हिसाब से आप उसको वहां सिलेक्ट करके ओके कर दीजिएगा। सो हम लोग फाइल इंपोर्ट करने जा रहे हैं। ये एक वीडियो है, इसको हमने यहाँ पे इंपोर्ट कर लिया है, तो आप ये वीडियो देख सकते हैं। प्ले करने के बाद वीडियो ऐसा दिख रहा है। सो हम लोग अपने हिसाब से इसे इंपोर्ट करेंगे। इंपोर्ट करने के बाद आप देख सकते हैं हम लोग इसे प्ले कर चुके हैं। सो इस वीडियो को अपने हिसाब से आप कर सकते हैं। ये फर्स्ट वाला जो सिंबल है, इससे आप किसी भी और वीडियो को इस वीडियो के पहले ऐड कर सकते हैं, और ये लास्ट वाला, इससे आप इस वीडियो के बाद में ऐड कर सकते हैं। सो हम लोग एक वीडियो को ऐड करने जा रहे हैं इससे पहले। सो हमने वीडियो सिलेक्ट कर लिया और ओपन किया। तो आप जैसे स्क्रीन में देख सकते हैं, एक नया वीडियो ऐड हो चुका है उस पुराने वीडियो के आगे। सो हम प्ले करके आपको दिखा रहे हैं, देखिए आप। हमने सक्सेसफुली एक वीडियो को ऐड कर दिया है। सो उस मेथड को सेम यहाँ से भी ऐसे कर सकते हैं, ऐड सोर्स। सो हम लोग लास्ट में भी एक वीडियो ऐड करने जा रहे हैं। सेम वीडियो हम लोग उसको भी ऐड कर दे रहे हैं पीछे। आप देख सकते हैं सक्सेसफुली ऐड हो गया है। हम लोग प्ले करके भी आपको दिखा रहे हैं। सो अनदर वे यू कैन डू लाइक दैट आल्सो। सो इस तरह आप वीडियो को ऐड कर सकते हैं किसी भी नए वीडियो से अपने हिसाब से। सो क्लिप को रिमूव करने के लिए आपको सिलेक्ट करके रिमूव पे क्लिक करना होगा, जैसे कि आप देख सकते हैं, रिमूव क्लिप। अगर आप इस वीडियो को 2-3 पार्ट में डिवाइड करना चाहते हैं, आप उसको भी कर सकते हैं। उसके लिए आपको फोल्डर को वहां रखना होगा और उसके बाद इसको क्लिक करना होगा, जो कि आपको स्क्रीन में दिख रहा है। सो क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं ये वीडियो 2 पार्ट में डिवाइड हो गया है। अब अपने हिसाब से किसी भी ऑडियो को जहां तक आपको लगे, आप उस हिसाब से इसको काट सकते हैं और उसको रिमूव कर सकते हैं। सो हम लोग इसको रिमूव करने जा रहे हैं। रिमूव क्लिप। सो सक्सेसफुली रिमूव हो गया है, आप देख सकते हैं स्क्रीन में। एनहांसमेंट में आ रहा है। उसके बाद हम लोग यहाँ से ऐड ओवरले में ऐड करेंगे, तो हम लोग किसी ओवरले को यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। हमने वेलकम को सेलेक्ट किया है, आप देख सकते हैं स्क्रीन के ऊपर वेलकम आ चुका है। तो अपने हिसाब से इसके साइज को बड़ा और अच्छा कर सकते हैं। तो मैंने उसे वहां सेट कर दिया है। सॉरी, ओवरले को आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं, जिस लेंथ तक आप चाहते हैं उस लेंथ तक ये अवेलेबल रहेगा। हम लोगों ने इस वीडियो के लेंथ के यहाँ से यहाँ तक सेट कर दिया है। इस लेंथ के बाद ये ऑडियो और ये वीडियो जो भी है, इसमें ओवरले वहां से हट जाएगा। देखिए आप देख सकते हैं स्क्रीन। नेक्स्ट हम लोग ऑडियो ओवरले करेंगे। इसके ऊपर कोई भी ऑडियो आप डाल सकते हैं, कोई भी MP3 और फाइल को सिलेक्ट करते हैं।
कोई भी एक सिलेक्ट कर ले रहे हैं, डॉट पेज है। आप स्क्रीन में देख सकते हैं ये सक्सेसफुली यहाँ पे आ चुका है। जैसे कि हम ओवरले को हम ऊपर नीचे कर सकते हैं, अपने हिसाब से आप उसे कर लीजिएगा। यहाँ पे हम लोग वॉल्यूम के रेंज को अपने हिसाब से सेट कर लेंगे, 10 भी सेट कर सकते हैं ताकि बैकग्राउंड तो इसका सबसे कम करेंगे। मेन ऑडियो के वॉल्यूम को 10 कर देंगे। यहाँ पे हम 10 ही कर सकते हैं, ज्यादा अपने हिसाब से आप वॉल्यूम रिलीव कर सकते हैं। प्ले करके देख रहे हैं इसका आउटपुट कैसा आता है। अभी सब प्रोसेस इस तरह से फॉलो करके आप कुछ भी ऐड कर सकते हैं। अगर आप मल्टीपल ओवरले करना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को एनकोड कर लीजिए, उसके बाद फिर से वीडियो के ऊपर कोई भी ओवरले डाल सकते हैं। सब होने के बाद हम लोग प्रीसेट में आएंगे, बेस क्वालिटी को सेलेक्ट करेंगे। इसमें आएंगे WMV में, तो इसमें 1080p 720 और कुछ भी सिलेक्ट कर सकते हैं। हम लोग HD चाहते हैं तो 780p सिलेक्ट करेंगे और अप्लाई करेंगे। तो यहाँ पे देखेंगे ऑडियो क्लीन है कि नहीं। उसके बाद हम लोग एनकोड पे क्लिक कर देंगे। एनकोड पे क्लिक करने के बाद कुछ टाइम लेगा एनकोड करने में। उसके बाद ये अपने रिसोर्स में स्टोर हो जाएगा। जाके आप बस वहां जाइए और ये ऑडियो आपको वहां पे अवेलेबल होगा, जहाँ पे इसे स्टोर करके रखेंगे यहाँ पे। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए।